ओके गाइस, तो हम आज अनबॉक्सिंग करेंगे मैकेनिकल कीबोर्ड का। ज़ेब्रोनिक्स का है, ज़ेब मैक्स प्रो। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है ये, और मैंने आज नया परचेस किया है इसको। आप देख सकते हैं इस टाइप से पैकिंग में आता है। पैकिंग बहुत ही शानदार रहती है इसकी। और यहाँ से देखिए आप, बहुत ही ब्रिलियंट पैकिंग रहती है इसकी। इस टाइप से रहता है ये थर्मोकोल बॉक्स भी रहता है इसके अंदर पूरा। वो मैंने साइड से ओपन कर लिया, इसलिए अच्छा लग रहा है वो। इस टाइप से आता है पूरा। ये ज़ेब्रोनिक्स का एक मैनुअल आता है, कार्ड डायरी रहता है। इसमें इंस्ट्रक्शंस वगैरह लिख रहते हैं, क्या करना है और क्या नहीं करना है। तो हम बात करेंगे जो हमारा फाइनल कीबोर्ड है। हमको ये बहुत ही प्रीमियम लुक दे रहा है ये। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है ये। उसका वेट काफ़ी, मतलब उसका वेट आप बोल सकते हैं कि 1 kg 200 अप्रॉक्स kg है इसका। ये देख सकते हैं आप, इसकी पैकिंग इस टाइप से आई थी पूरा ये पैक होके। ये देख सकते हैं आप, इसमें जो केबल है इसमें बहुत ही अच्छा ब्रांडेड टाइप की केबल्स रहती है इसमें। देखिए आप, ये तो नॉर्मल केबल नहीं है ये। और ये आप इस टाइप से देख सकते हैं कीबोर्ड को। बहुत ही शानदार कीबोर्ड है ये, बहुत ही बेस्ट कीबोर्ड है। इसमें फील्स भी आता है। अगर आप की क्लिक करेंगे इस पर आप, तो आप सुन सकते हैं। इस पर मैकेनिकल की का प्रेस आएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड टाइप का है पूरा। बहुत बेस्ट है कीबोर्ड ये, और मैंने अभी अमेज़न सेल से ही लिया है ये। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है ये। ये पूरा यहाँ पे मेटल का मिलता है आपको, पूरा मेटल्स का ही है। और ये हम पीछे की बात करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं, ये बढ़िया डिज़ाइन दे दी हुई है इन्होंने। तो यहाँ पे अडेप्टर है, अडेप्टर टाइप से, कि आप मतलब अपने डेस्क पे रख सकते हैं इसको, आपको जो सबसे जितना भी रखना हो आपको। बहुत ही अच्छा। और आप ये देख सकते हैं कि यहाँ पे ज़ेब्रोनिक्स का स्टिकर दिया हुआ है, ज़ेब्रोनिक्स प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड। अगर आप इस रेंज में लेना चाहते हैं, बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है ये। और आप देख सकते हैं ये ग्रिप है दोस्तों। ये अगर टेबल में ऊपर रख देते हैं तो बिल्कुल स्लिप नहीं होता है ये, बिल्कुल स्लिप नहीं होता है। बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है ये। और मैं आपको लाइट में लगा के दिखाता हूँ इसको कि किस टाइप से लाइट जलती है इसकी। मुझे तो बहुत अच्छा कीबोर्ड लगा है। मैंने इसके पहले बहुत सारे कीबोर्ड सर्च किए हैं, बहुत सारी रिसर्च करी है। मैंने कॉस्मिक बाइट का टाइटन GT05 भी यूज़ करा है। 05 करके मॉडल आता था पहले, जो सब शायद आता है बंद होता है, मुझे नहीं पता है। लॉजिटेक का भी यूज़ किया है मैंने, बट मुझे ये बहुत बेस्ट लगा है। और आप ये देख सकते हैं किस टाइप से लाइट जल रही है यहाँ पे। बहुत ही बेस्ट कीबोर्ड है, बहुत ही बेस्ट। आप मतलब इसको कैसे भी ले सकते हैं। आप ये देख सकते हैं, मैंने जैसे लाइट बंद करी यहाँ पे, और आप यहाँ पे देख सकते हैं इसको। अब देखिए दोस्तों इसको, मतलब आप भी बोलेंगे कि देखिए, मतलब ये भी ऐसा नहीं है कि आप इसमें कीज़ के बीच में लाइट आ रही है। कीज़ भी आपकी ट्रांसपेरेंट, जिससे कीज़ के नीचे लाइट आ रही है। बिटवीन कीज़ भी है, बट इसमें कीज़ भी ट्रांसपेरेंट है। तो आपको ये मैकेनिकल फील भी नहीं है, मैकेनिकल ही कीबोर्ड है दोस्तों। कई लोगों को ये कन्फ्यूज़न होता है मेम्ब्रेन है कि मैकेनिकल है। तो मैं आपको बता दूं, ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड नहीं है, पूरा फुल मैकेनिकल कीबोर्ड है ये। बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है, बहुत ही अच्छा दोस्तों। ये देख सकते हैं आप, यहाँ से विंडो की लॉक की भी होती है, तो विंडो लॉक की कर सकते हैं आप इससे विंडो लॉक हो जाती है। आप कोई भी फंक्शनलिटी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। आप इससे देख सकते हैं फंक्शनलिटी चेंज होती है इससे। फंक्शन की प्लस एरो की से आप फंक्शनलिटी चेंज कर सकते हैं। आप ये देख सकते हैं, ये ब्लिंक हो रहा है, बहुत कई टाइप से होता है ये। तो ये आप इस टाइप से देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए पूरा रेड हो गया है, पूरा का पूरा रेड अप एंड डाउन हो रहा है। देखिए आप, ये बहुत ही अच्छा लुक आता है, बहुत ही अच्छा। देख सकते हैं आप यहाँ पे क्या लुक आ रहा है इसमें, कितना प्यारा लुक आता है ये। प्योर मैकेनिकल कीबोर्ड है, बहुत ही अच्छा फील आता है। इसको आप नाइट में टाइप कर सकते हैं, बहुत प्यारे से कर सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। आप गेमिंग भी खेल सकते हैं। अगर आप कोडर हैं, अगर प्रोग्रामर हैं, तो प्रोग्रामिंग के लिए बहुत अच्छा होता है। बहुत ही अच्छा है दोस्तों, बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। मैंने बहुत 1 या 2 महीने से मैं रिसर्च कर रहा था कीबोर्ड के ऊपर, बट मुझे ये बेस्ट कीबोर्ड लगा, तभी मैंने इसको परचेज़ किया है। तो अगर आप लेना चाहें तो दोस्तों मेरी मानिए, मैं आपको और भी कीबोर्ड की लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, लेकिन ये बेस्ट कीबोर्ड है। आप इसको ले सकते हैं, बिना देखे वो ले सकते हैं आप। मेरी मानिए, मैं भी ऐसा ही आपकी जैसा ही मैंने रिसर्च करी है यूट्यूब पे,
फिर मैंने भी ऐसे कीबोर्ड लिया था, बट आप इसको ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है, देख सकते हैं आप यहाँ से। ये RGB लाइट्स हैं इसमें, तो इसमें चेंजेस होता रहता है। देखिए आप, ये कई सारी लाइट्स हैं इसमें, ये फंक्शन की और ये एरो कीज से होता है, ये ब्लिंक्स होती हैं। और ये देखिए आप, बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है ये, तो आप ले सकते हैं इसको। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक भी डाल दूँगा मैं, तो आप परचेज़ कर सकते हैं इसको। और ये फंक्शन की से चेंज भी कर सकते हैं आप। ये देखिए ब्लू हो गया डायरेक्ट। बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है, बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है दोस्तों। ये देखिए मिक्स हो गया पूरा ये। और देखिए रेड बहुत ही प्रीमियम लुक देता है। अगर आप रेड में ये करते हैं, ये रेड बहुत ही प्रीमियम लुक दे रहा है आपको। ये दोस्तों आप ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है ये। आप देख सकते हैं, मैं इसकी लिंक दे दूंगा, बहुत सारे कीबोर्ड दे दूंगा, बट इनकी लिंक बहुत अच्छी है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं। और इसके साथ साथ ही अगर आपको प्रोडक्ट अच्छा लगा हो, आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो आप दोस्तों इसको सब्सक्राइब भी करिए और शेयर भी करिए अपने दोस्तों के साथ।